हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हमारे पास हीरो की HF डिलक्स बाइक है। इस बाइक में दिक्कत आ रही है, जैसे ही हम गियर लगाते हैं और इसका क्लच छोड़ दें तो कड़कड़ कड़कड़ इस तरह की आवाज़ आ रही है इसमें। तो पहले इसकी आवाज़ हम चेक कराते हैं आपको, फिर बताते हैं कैसे ठीक करें इसे। करते हैं बाइक स्टार्ट, फिर आपको दिखाएंगे। तो ये हमने कर दी स्टार्ट बाइक हमने इसमें, और आपको दिखाएंगे। तो कड़कड़ कड़कड़ इस तरह की आ रही है इसमें। अगले वाले स्पॉकेट में से अगले वाला स्पॉकेट होता है छोटा वाला, तो ये 8 mm की टामी से हम खोलेंगे। पहले इसका अगले वाला स्पॉकेट चेक करेंगे और देखेंगे इसमें क्या दिक्कत है। तो ये खोल लिया है हमने इसका, तो ये निकाल लिया है हमने इस पर। और ये देख रहे होंगे छोटे वाला स्पॉकेट इसका बिल्कुल ख़त्म है। तो जैसे ही हम इसमें गियर डाल रहे थे और क्लच छोड़ रहे थे तो अभी आवाज़ आ रही थी इस तरीके की बहुत ही ज़्यादा यहाँ से, तो इसकी वजह से आ रही थी इसमें। और हम खोलेंगे इसके चैन कवर, बड़ा वाला भी चैन स्पॉकेट देखेंगे इसमें ये कटा हुआ है या नहीं। 10 नंबर की टी से ये खुल जाएंगे इसके चारों बोल्ट इस तरीके से। तो इसका बड़ा वाला भी चैन स्पॉकेट कटा हुआ है, देख रहे होंगे दांते बन गए हैं इसमें। और ये स्पॉकेट कट जाएगा तो ये देख रहे होंगे इस तरीके से चैन ढीली हो जाएगी यहाँ से। इससे पता चलता है हमें कि चैन स्पॉकेट कट गया या नहीं। तो इसमें हमें चैन स्पॉकेट चेंज करना होगा इसका, तभी इसकी आवाज़ बंद होगी। तो ये हमारे पास रोलन कंपनी का चैन स्पॉकेट है। MRP है इसकी 710 रुपये और मॉडल है इसका सुपर स्प्लेंडर i3s। और ये बाइक हमारे पास हीरो की HF डिलक्स बाइक है, तो HF डिलक्स बाइक में लग जाएगा ये स्पॉकेट। तो चैनल पर पहली बार हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो देरी ना करते हुए तो हम करेंगे इसका चैन स्पॉकेट चेंज। तो ये खोल रहे हैं हम इसका अगले वाला स्पॉकेट। तो ये बोल्ट खोल लिए हमने इसके, और अब निकालेंगे इसका लॉक। ये लॉक है इसमें, तो ये आसानी से निकल आता है, देख रहे होंगे। तो ये इस तरीके से आसानी से निकल आता है। निकाल दिया लॉक हमने इसका। तो देख सकते हैं कैसी कंडीशन हो गई इसकी वजह से स्लिप मार रही थी, ये कट जाता है, ये दांते बने हुए हैं। और ये इसका नया वाला स्पॉकेट है, तो इसमें दांते सही तरीके से हैं। तो इसके साथ में तीनों चीज़ें निकलती हैं, बड़ा वाला स्पॉकेट, छोटे वाला और चैन निकलती है इसके साथ में। और ये लॉक निकलते हैं इसमें, लॉक और बोल्ट। और नया चैन स्पॉकेट लगाएं तो ये देख रहे होंगे कितना कचरा है, डस्ट। तो ये सही तरीके से साफ़ कर लें पहले। तो हम करेंगे इसे पहले साफ़। तो ये देख सकते हैं ये हमने कर दिया क्लीन जैसा हम पे हो पाया है। और खोल बोल्ट चारों। तो पहले इस तरीके से हमें कपलिंग रबर लगा लेना है इसमें चारों। तो कुछ इस तरीके से लग जाएंगी और ये कपलिंग इस पे रख देंगे, हम फंसा देंगे इसमें। और ये इस तरीके से इस पे लग जाएगी, इसमें अटैच हो जाएगी। तो ये बोल्ट खुलने में आसानी हो जाएगी हमें। और ये 12 नंबर की गोटी से चारों बोल्ट खुल जाएंगे इसके इस तरीके से। और ये हमारे पास ऑयल कुप्पी है, और ये टॉप एयर शाफ्ट लुब्रिकेट कर देंगे थोड़ी सी इस तरीके से। और ये स्पॉकेट लगा देंगे इस तरीके से। और ये नया लॉक और नए बोल्ट लगा देंगे इसके हम। और ये बड़ा वाला स्पॉकेट भी लगाएंगे हम। तो ये इधर से सीधा होता है और ये इधर से उल्टा होता है, तो हमें इसे इस तरीके से लगाना होता है। इस तरीके से लगा देंगे और स्क्रू टाइट कर देंगे इसके बोल्ट। और इसके चारों बोल्ट हमें सही तरीके से टाइट करने होते हैं ताकि खुले ना। अच्छी ये कर दिया हमने चैन स्पॉकेट फिट। और इसकी चैन हमें हल्की ढीली रखनी होती है, इतनी ज़्यादा टाइट करेंगे तो आवाज़ करेगी। बाइक में गियर डाल के आपको दिखाएंगे आवाज़ कर रही है या नहीं। तो पहले करते हैं हम बाइक स्टार्ट। तो ये करके बाइक स्टार्ट हमने और गियर लगाएंगे इसमें। तो देख रहे होंगे
किसी प्रकार की आवाज़ नहीं है। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो लाइक करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।